अरे यार, सुना है ना नेक क्रैक करने से पैरालिसिस हो जाता है। क्या ये सच है? ये एक स्कैरी मिथ है, पर मोस्टली गलत है। डॉक्टर्स कहते हैं कि लाइट नेक क्रैकिंग सेफ होता है, बस ओवरडूइंग से दिक्कत हो सकती है। पर फिर वो पॉप साउंड आता क्यों है? वो साउंड एक्चुअली साइनोवियल फ्लूइड में ट्रैप्ड गैस बबल्स के रिलीज होने से आता है। बिल्कुल हार्मलेस। रियलाइजिंग मतलब जब तक फोर्सफुली ना करो पैरालिसिस का रिस्क नहीं। बिल्कुल, सिर्फ अग्रेसिव क्रैकिंग या इंजरी से रिस्क हो सकता है। नॉर्मल क्रैकिंग totally fine. Myth busted. Follow at Myth Busting Hub for और भी amazing myths versus facts.